So today we are going to discuss about the advancement in the adult orthodontics. I said in the start of the lecture that the modality of the adult orthodontic basically start and establish and spread among the adults due to the advancements, because the limitation and the limiting factor was the appearance of the appliances. So with the research and development and with the R&D, what happened? The advancements of the appliances. And because of the advancement of the appliances, acceptance of the adult orthodontic start increasing in the 40s, 50s and 60s patient, because they were getting a kind of a orthodontic treatment for the improvement of the aesthetic and as well as for the adult adjunctive orthodontic, but the appliances were not visible. So in today's lecture, in next 40 to 50 minutes, I will be talking and discussing about the ceramic brackets. What are the advantages, disadvantages? These are the kind of a ceramic brackets. And I will be talking about the orthodontic wires and increased. And then I will be talking about the clear aligners, which are the latest advancements and development in the field and domain of the orthodontic. Then I will be talking about the lingual appliances. The lingual appliances are placed on the lingual aspect of the teeth. So these are the learning objectives of today's lecture. So these are actually the advancements and the latest research and development. That's why the adult orthodontic treatment has been so much popular in the adult patient. So starting with the ceramic braces. Ceramic braces mean, what do you understand by ceramics? Ceramic is a kind, and please, the session is open. You all have read about the ceramics. Anyone? Amna? Yes, sir. Anyone who want to talk, sir, about ceramics? Mainly aesthetics, interior region. Translucency, sir, translucency और opacity tooth की match करते हैं, तो इसलिए इनकी काफी aesthetic appearance होती है. Aluminium alloy के साथ जो है वो आप ceramic का क्या है, मतलब ceramic के आपने basin सुने होंगे. Dental material में आपने ceramic के बारे में क्या पढ़ा हुआ है, कोई student बताए? Aesthetic के लिए बहुत ज़्यादा convenient होते हैं. ठीक है. अच्छा, basically जो issue था, the issue was basically the metallic look. I'm using the word metallic look. Metallic look का क्या मतलब है कि जो conventional और classical जो braces हैं, वो जब teeth के ऊपर लगे हुए हैं, तो उसकी वजह से metallic look आ रही है. हमने research and development में जब fixed appliances पढ़ा, तो we will read कि in the start when the bonding will not establish, तो braces जो है चिपकाए नहीं जाते थे, bond नहीं किए जाते थे, तो क्या किया जाता था, band लगता था. तो आप just imagine करें कि incisor, lateral incisor, canine, सारे teeth के ऊपर band लगा हुआ है, और band जिस तरह molar band के बारे में आपने पढ़ा था कि एक ring like structure है जो teeth के ऊपर encircles को कर रहा है, तो इसी तरह incisors और canine के ऊपर भी band लगा हुआ है. तो just imagine कि कितने ज्यादा उसमें जो है वो उसकी metallic look आ रही थी. आगे research and development चली, 70s में जाके establish और development हुई bonding. बॉन्डिंग का क्या मतलब है? बॉन्डिंग मींस कि कोई चीज टूथ के साथ बॉन्ड कर दी जाएगी, चिपका दी जाएगी. ओके, कोई टूथ बॉन्ड कर दी जाएगी. उसके बाद जो है वो मेटल ब्रेसेस का एरा आया. अब इश्यू क्या है कि फॉर एग्जांपल जो मैंने स्टार्ट ऑफ द लेक्चर में भी बात की कि अगर आप किसी 40s या 50s में किसी को कहें कि ये ब्रेसेस लगवा लें जो कि उसकी टीन एज के बच्चों को लगा हुआ था, तो वो सिंपली स्ट्रेट अवे कहेंगे कि जी नहीं, हमने ट्रीटमेंट कराना. तो अब एक मोडालिटी ट्रीटमेंट है सिरेमिक ब्रेसेस. सिरेमिक ब्रेसेस में अमीर हमजा, आर यू अराउंड? अमीर हमजा, आर यू अराउंड? छुट्टी पे सो रहा होगा, छुट्टी क्या करनी है. अच्छा, किसी ने सिरेमिक ब्रेसेस किसी पेशेंट के लगे हुए देखे हैं? पिछले साल में जो थी वो जैनब गिल और मिनाहिल थी, उनको देखा है? Yes, sir. Yeah. तो उसमें आपने क्या देखा था? ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं था कि इनविजिबल बिल्कुल भी नहीं थे, ऐसी बात है ना, उसकी विजिबिलिटी जो है वो बिल्कुल भी नहीं थी. लेकिन मैं सिंपल अपने प्राइवेट प्रैक्टिस में हम ये कहते होते हैं कि अच्छा जी हम लगा देंगे, लेकिन एक से दो मीटर के फासले से, मतलब रूम के एंड वाले पोर्शन से आपको ब्रेसेस लगे नजर नहीं आएंगे, लेकिन ऑब्वियसली जब करीब जाके देखेंगे तो वो लगे हुए नजर आएंगे.
सिंपल मेरा मैसेज क्या है कि वो अब सिंपल कॉमन सेंस ये लगे हुए नजर आ रहे हैं आपको, ये ब्रेसेस लगे हुए नजर आ रहे हैं, दे आर नॉट इनविजिबल, दे आर नॉट इनविजिबल बट द विजिबिलिटी हैज बीन सिग्निफिकेंटली रिड्यूस्ड. आर यू एग्री विद मी? दे आर नॉट इनविजिबल, बट इनविजिबल कौन से हैं, जैसे कि अलाइनर्स हो गए, जैसे कि लिंगुअल अप्लायंसेज हैं, वो बिल्कुल नजर ही नहीं आ रहे, अलाइनर उतार दिए वो बिल्कुल नजर नहीं आ रहे, दे आर नॉट इनविजिबल बट द विजिबिलिटी हैज बीन सिग्निफिकेंटली रिड्यूस्ड. अब इसके डिफरेंट टाइप्स हैं, टाइप्स क्या हैं कि जो सिरेमिक है वो दो तीन टाइप्स के होते हैं. विजिबिलिटी के हवाले से टाइप्स क्या हैं कि जी मोनोक्रिस्टलाइन है, पॉलीक्रिस्टलाइन है, इसके अलावा एक और एलिमेंट होता है जैसे जिरकोनिया कहते हैं. जिरकोनिया आपने इस पर पढ़ा होगा क्राउन एंड ब्रिज में कि उसकी विजिबिलिटी बहुत कम होती है. सिंपल कॉन्सेप्ट क्या है कि ये जो ब्रेसेस हैं ये क्योंकि दांत के रंग से मिलते जुलते हैं, दांत के रंग से मिलते जुलते हैं, दैट्स वाई इनकी विजिबिलिटी जो है वो एक सर्टन डिस्टेंस के ऊपर जो है वो रिड्यूस्ड या कम होती है. ठीक है, तो अब इसकी R&D में रिसर्च एंड डेवलपमेंट जैसे जैसे ये ग्रो कर रहा था इसके कुछ इश्यूज आ रहे थे, पानी बता देना, और आहिस्ता आहिस्ता वो लेटेस्ट जनरेशन आ रही थी तो इशू रिजोल्व होते जा रहे थे. अभी तक मैंने बात की हमारे पास जो है वो कौन कौन से अवेलेबल थे. हमने बात की कि हमारे पास थे सिरेमिक ब्रेसेस, हमने बात की कि हमारे पास थे जिरकोनिया के ब्रेसेस, हमने बात की कि हमारे पास थे प्लास्टिक ब्रेसेस. अच्छा, प्लास्टिक ब्रेसेस क्या थे कि बिल्कुल थोड़े से ये सस्ते थे उसके रिलेटिवली या कंपैरेटिवली. अनीला की दरवाजा बंद करवा देना प्लीज. तो जो प्लास्टिक ब्रेसेस थे इनकी कुछ अपने इश्यूज थे. स्टार्ट ऑफ दिस रिजीम में सबसे पहले प्लास्टिक ब्रैकेट्स आए. तो प्लास्टिक ब्रैकेट्स में और सेरेमिक में बेसिकली जो फर्क आया वो फर्क आया कि इनकी स्टेनिंग प्रॉपर्टी का. ठीक है, जो प्लास्टिक के ब्रेसेस होते थे वो स्टेन कर जाते थे. मुझे आई स्टिल रिमेम्बर, दरवाजा बंद करके जाना, आई स्टिल रिमेम्बर कि जो कुछ इन 2004 and 2005 तो मुझसे मेरे को कजन वाले डिस्कस कर रहे थे, कहते जी सिरेमिक ब्रेसेस ये इनविजिबल ब्रेसेस ना लगवाए, ये चाय पीते हैं कॉफी पीते हैं तो ये बिल्कुल स्टेन कर जाते हैं. ठीक है, तो ये इश्यूज थे प्लास्टिक ब्रैकेट के. फिर दूसरी बात क्या है, कॉमन सेंस. कॉमन सेंस, एक चीज प्लास्टिक की है, जब आप उसके अंदर कोई मैं थोड़ा सा इसके साथ एक्सप्लेन करता हूँ. ठीक है, ये आपके पास एक ब्रैकेट आ गई, ब्रैकेट के दरमियान आपने फिक्स अप्लायंस से पढ़ा था कि दरमियान की जो जगह है वो स्लॉट कहलाती है. ठीक है, ये इसकी स्लॉट है, समझ आ रही है. अब अगर ये ब्रैकेट जो है प्लास्टिक की, इसकी अपनी स्ट्रेंथ जो है वो अच्छी खासी कम है. ठीक है, तो अगर इसकी स्ट्रेंथ कम है तो हमने क्या करना होता है, इसकी पूरी दांत है, इसकी पीछे पूरी रूट है, सारा कुछ है, हमने इसकी रूट को मूव करना है. तो जो रूट की मूवमेंट थी उसको हम क्या कहते थे, टॉर्किंग मूवमेंट. टॉर्किंग मूवमेंट के लिए क्या रिक्वायर्ड था, एक रेक्टेंगुलर वायर जाएगी और वो रेक्टेंगुलर वायर जो है वो ट्विस्ट कर रही थी. ये अगर आपने पढ़ा होगा तो ये थर्ड ऑर्डर बेंड है, ये कल टेस्ट में भी आ रहा है. ठीक है, कल के टेस्ट का पार्ट है, आ नहीं रहा, टेस्ट का पार्ट है. तो अब ये प्लास्टिक ब्रैकेट है. ठीक है, और द वायर हैज बीन इंसर्टेड एंड द रेक्टेंगुलर वायर इज ट्विस्टेड और हमने वी हैव गिवन द थर्ड ऑर्डर बेंड इन द वायर. तो द थर्ड ऑर्डर बेंड यू नो बक्वोलिंगुअली रूट को मूव करता है. इज एवरीवन विद मी? उमेर एंड साद, ये बात समझ आ रही है आपको मेरी? यस सर. ठीक है, तो थर्ड ऑर्डर बेंड क्या था, बेसिकली वायर के अंदर आपने ट्विस्ट किया था, थर्ड ऑर्डर बेंड इन द वायर. ठीक है, इन द ब्रैकेट क्या था, ब्रैकेट में स्ट्रेट वायर अप्लायंस में क्या हुआ कि ये स्लॉट ही एंगुलेटेड आ गई, तो फिर वो सीधी वायर को बेंड करने की जरूरत ही नहीं पड़ी. मूविंग ऑन, हम बिल्कुल क्लासिकल एज वाइज की बात करते हैं. तो ये वायर है, वायर को हमने ट्विस्ट किया थर्ड ऑर्डर बेंड में, ट्विस्ट इस सेंस में ट्विस्ट किया, और ट्विस्ट करने के बाद जो है ये इसके अंदर इंसर्ट कर दी. अब क्योंकि ये प्लास्टिक का है तो आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं, साथ क्या आप एक्सपेक्ट करेंगे कि इसमें पॉसिबिलिटी ऑफ डिफॉर्मेशन है. व्हाट इज डिफॉर्मेशन, कि इसकी अपनी स्ट्रेंथ और स्टिफनेस अगर ज्यादा अच्छी नहीं है, इस ब्रैकेट की अपनी स्टिफनेस
और ये हार्ड नहीं है, तो क्या होगा कि अगर आपने इसमें थर्ड ऑर्डर बेंड दिया, तो थर्ड ऑर्डर बेंड देने के बाद बजाय ये कि ये पूरी की पूरी रूट को मूव करता है, इसके अंदर मोमेंट डेवलप होता है, इसके अंदर कपल डेवलप होता है, इसके बजाय ये पूरी जो ब्रैकेट है वो ही मुड़ जाएगी या डिस्टॉर्ट हो जाएगी. अभी तक मैं रिफ्रेश करता हूँ, मैं बात कर रहा हूँ हमारे पास क्या क्या ऑप्शन थी. हमारे पास ऑप्शन थी सिरेमिक बेसिस की जो कि ब्रिटल होती हैं बहुत. हमारे पास ऑप्शन थी जिरकोनिया ब्रैकेट्स की जो कि दांत के रंग से मैच करती हैं, लेकिन क्योंकि ये बल्कि हैं इसका कोई कलर ना इससे इतना अच्छा मैच नहीं कर रहा होता, तो इससे ज्यादा अच्छी ऑप्शन ना सिरेमिक की आ रही होती, तो ये अब ऑब्सोलीट हो गई जिरकोनिया. तीसरी ऑप्शन प्लास्टिक ब्रैकेट्स की हैं. प्लास्टिक ब्रैकेट्स के क्या इश्यूज मैंने दो बताए हैं. एक इश्यू मैंने बताया स्टेनिंग का कि ये स्टेन कर रही है. दूसरा इश्यू मैंने बताया कि क्योंकि इसके अंदर अपनी स्टिफनेस नहीं है तो ये डिस्टॉर्ट कर सकती है. ठीक है उमेर, जल्दी से इसको रिपीट करना बेटा. हेलो, एक तो आपने कहा कि इसमें से स्टिफनेस नहीं है प्लास्टिक के अंदर, और दूसरा आपने कहा कि प्लास्टिक में स्टेनिंग हो जाती है. शाबाश. और जो जिरकोनिया है वो उनके पूरे एस्थेटिक इतने अच्छे नहीं लगी, तो हमारे पास बची सिरेमिक वो ऑब्सोलीट हो गया, जो ऑब्सोलीट हो गए. तो अब ये प्लास्टिक ब्रैकेट्स क्यों ऑब्सोलीट हो गई हैं, कोई और बताएगा? सर स्टेनिंग की वजह से और डिफॉर्मेशन हो जाती है उसमें, शाबाश, डिस्टॉर्ट हो जाती है. शाबाश, क्योंकि ये टॉर्क को अच्छे तरीके से कंट्रोल नहीं कर पा रही, तो अब ये रह गए. अब पीछे बचा हमारे पास सिरेमिक. सिरेमिक आगे से मैंने बताया कि दो टाइप्स के होते हैं, एक हमने कहा पॉलीक्रिस्टलाइन और एक है मोनोक्रिस्टलाइन. शेयर हो गई स्क्रीन? ठीक है. तो जो पॉलीक्रिस्टलाइन होते हैं, सिंपल यार, ज्यादा कॉम्प्लिकेट करने की जरूरत नहीं, आपके अंडरग्रेड लेवल पे सिर्फ एक बात पता होना चाहिए कि हाउ टू आइडेंटिफाई सिरेमिक ब्रैकेट्स और हाउ टू आइडेंटिफाई द मोनो एंड पॉलीक्रिस्टलाइन. जो मोनोक्रिस्टलाइन होते हैं वो बिल्कुल कच्ची बर्फ की तरह होते हैं, ठीक है, वो बिल्कुल ट्रांसलूसेंट होते हैं. ट्रांसलूसेंट का मतलब क्या है कि वो उसके पीछे से एनामल उसका नजर आ रहा है, लेकिन उसका मसला क्या है कि जो आपका एडहेसिव है वो फिर दांत के रंग से मैच करना चाहिए. ठीक हो गया. ये कौन सा वाला है, कोई बताएगा? ये कौन से वाले हैं, ये मोनोक्रिस्टलाइन है पॉलीक्रिस्टलाइन है? मोनो. अच्छा, ये आपने मोनो क्यों कहा? ये आपने मोनो क्यों कहा ट्रांसलूसेंट? शाबाश, वेरी गुड. क्योंकि ये ट्रांसलूसेंट है और क्योंकि इसकी विजिबिलिटी जो है वो ट्रांसलूसेंसी की वजह से. और ये कौन से वाले हैं? ये ओपेक है, सिंपल. हाँ जी, ये पॉलीक्रिस्टलाइन है. तो सिंपल वर्ड क्या है कि जो पॉलीक्रिस्टलाइन है वो है ओपेक, और जो मोनोक्रिस्टलाइन है वो क्या है? आपने ना, इन मैडम ने बहुत अच्छी बात रेज की है, बहुत अच्छी बात रेज की है. मतलब वो पागल थोड़ी है जो पॉलीक्रिस्टलाइन बनाने मोनोक्रिस्टलाइन बनाने. पॉलीक्रिस्टलाइन में मतलब क्या है, वो ओपेक है, और यहाँ पे ये वर्ड नोट कीजिए, वो है मैचिंग टूथ कलर. ठीक है, ओपेक बनाए. देखो आपका एनामल भी तो ओपेक ही होता है ना. पॉलीक्रिस्टलाइन वालों की स्ट्रेटेजी क्या है ये ना, मैं आपको सिंपल वन वर्ड बताऊं, ये आप एक्स्ट्रा ओरली एक सेकंड में डायग्नोज कर सकते हैं. ठीक है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है. जो आप हथेली के ऊपर ब्रैकेट रखें, जो बिल्कुल ओपेक नजर आ रहा है वो है पॉलीक्रिस्टलाइन, और ये पॉलीक्रिस्टलाइन आर मेंट टू मैच द कलर ऑफ द एनामल. सिंपल वन वर्ड. जो ट्रांसलूसेंट है ना वो टोटली ट्रांसपेरेंट है, और इनका जो ऑब्जेक्टिव है ये है कि इसके अंडरलेइंग एनामल जो है वो इसमें इनको नजर आना चाहिए. हैव आई मेड क्लियर? आपको इसको कैसे पता चलोगे कि हथेली के ऊपर एक मोनोक्रिस्टलाइन रखा हुआ है तो वो बिल्कुल कच्ची बर्फ की तरह होता है, यानी कि वो आप बर्फ निकाल रहे हैं फ्रीजर से और जो बिल्कुल कच्ची बर्फ है वो बिल्कुल ट्रांसपेरेंट लग रही होगी. ये इमेजिन कर सकते हो ना आप?
और yes, जो sir. बहुत हार्ड बर्फ हो चुकी होती है जो आप खरीदने के लिए लड़के को जा रहे हैं बाजार से, वो बिल्कुल सॉलिड और ओपेक होती है. बिल्कुल एग्जैक्टली लाइक दिस. जो ओपेक हैं उनका मकसद क्या होता है, स्ट्रेटजी क्या है, किस तरीके से वो इनविजिबल बना रहे हैं. वो चाहते तो देखो दोनों यही चाहते हैं ना, मोनो और मोनो के मैन्युफैक्चरर और पॉली के मैन्युफैक्चरर्स के उनकी विजिबिलिटी कम हो. जो मोनोक्रिस्टलाइन क्या कर रहे हैं, एनामल से कलर से मैच कर रहे हैं. जो पॉलीक्रिस्टलाइन है वो एनामल कलर से मैच कर रहे हैं, और जो मोनोक्रिस्टलाइन है वो बिल्कुल ट्रांसपेरेंट है और अंडरलाइंग एनामल जो है वो उसकी विजिबिलिटी वो दिखा रहा है. Have I made this point very clear to everyone? Yes, sir. ठीक है. So Anila choose करो कोई बच्चा से, मैं पूछूँ what is poly, what is mono. Anila choose करो किसी को. Doctor Anila. Anila है यहाँ पे. अच्छा anyway. अक्सा गुल आप बताएं. अक्षा गुल सर वो नहीं है, आई थिंक पास नहीं है या नेट का कोई इशू होगा. अच्छा जी, ये देखो फिर माय फेवरेट असद. सलाम अलैकुम सर. वालेकुम सलाम भाई, क्या हाल चाल है, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र सर. अच्छा जी बताइए, पॉलीक्रिस्टलाइन क्या होते हैं, मोनोक्रिस्टलाइन क्या होते हैं, क्या फर्क होता है? सर इनमें जो है वो अपेरेंस का फर्क है. जो पॉलीक्रिस्टलाइन है वो थोड़े से ओपेक होते हैं, उनका जो है वो कलर इनेमल से जो है वो मैच करता है. और जो मोनोक्रिस्टलाइन है वो बिल्कुल ट्रांसलूसेंट है और वो जो है वो अच्छा. अब आप मुझे ठीक है अब आप असद भाई मुझे इसके एडवांटेजेस बता सकते हैं, क्या एडवांटेज होता है सिरेमिक बेसिस का? सर सिरेमिक्स का या सिंपल ये विजिबिलिटी कम है, क्या इसका एडवांटेज हो सकता है? सर अपीयरेंस में बेसिकली कोई अगर किसी को स्टैटिक कंसर्न्स हैं, ठीक है शाबाश, वो मेटालिक अपीयरेंस नहीं जाता अपने मामले. आगे चलते हैं. एडवांटेज तो असद ने बड़ा सही बता दिया, असद की बात को हम एग्री करते हैं, वी ऑल आर ऑन बोर्ड के अच्छा जी एस्थेटिक्स हैं कि, लेकिन इससे कुछ मसले मसाइल भी हो सकते हैं. सो नाउ लेट्स टॉक अबाउट द इश्यूज of the ceramic. अच्छा एक सबसे बड़ा जो इशू है वो है बॉन्डिंग और बॉन्ड स्ट्रेंथ. बॉन्डिंग का क्या मसला है कि जो सिरेमिक ब्रैकेट्स हैं वो केमिकली जो है ना वो कंपोजिट के साथ बॉन्ड नहीं करते. व्हाट आई सेड कि जो सिरेमिक जो मटेरियल है ये आपके कंपोजिट के साथ बॉन्ड नहीं करता. इस मसले को उन्होंने हल क्या निकाला, इस मसले का हल क्या निकाला कि सिरेमिक के ऊपर कोटिंग उन्होंने की सिलाइन की, सिलेन कपलिंग एजेंट की, ठीक है. अब ये सिलेन कपलिंग एजेंट क्या काम कर रहा है, जैसे कि मैं सिंपल कह रहा हूँ कि ये आपकी सिरेमिक ब्रैकेट है ये कंपोजिट के साथ बॉन्ड नहीं करेगी, ठीक है. तो इसका उन्होंने हल क्या निकाला कि सिलेन कपलिंग एजेंट लगा दिया. एक बात ना बिल्कुल स्टार्ट ऑफ द ईयर से मैं बात करता आ रहा हूँ वो ये है कि ना साइंस की तरक्की या इसके साथ इतनी डेवलपमेंट आती जा रही है कि वो चीज़ें जो हम पढ़ा रहे हैं ये कल को ऑब्सोलीट हो जाएंगी. ये जो मैं अभी पढ़ा रहा हूँ ना ये ऑब्सोलीट हो चुका है, वह इसकी नेक्स्ट जनरेशन आ चुकी हुई है, मार्केट में एस्टेब्लिश है. जो मैं आपको इस वक्त पढ़ा रहा हूँ वो आपकी बुक में तो लिखा है लेकिन दिस इज ऑब्सोलीट नाउ. सुन लो समझ लो, एग्जाम में लिखना है आपने, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि अब ये खत्म हो गया और अब लेटेस्ट क्या आ चुका हुआ है. जो लेटेस्ट आ चुका है वो भी अब मेरे ख्याल से आपकी बुक में आ भी गया लेटेस्ट एडिशन में. व्हाट आई सेड सो फॉर कि आपके पास ये सिरेमिक है, सिरेमिक ने कंपोजिट के साथ बॉन्ड नहीं करना, तो दरमियान में एक सैंडविच दे दिया सिलेन कपलिंग एजेंट का, ठीक है. सिलेन कपलिंग एजेंट के साथ क्या हुआ कि वो आपका जो कंपोजिट था वो केमिकली बॉन्ड कर गया सिरेमिक के साथ, ठीक हो गया. अब क्या हुआ कि पहले जो कंपोजिट सिरेमिक के साथ बॉन्ड ही नहीं करता था, जब आपने सिलेन कपलिंग एजेंट दिया इन द स्टार्टिंग जनरेशन ऑफ द सिरेमिक ब्रैकेट्स, तो क्या किया कि इनकी बॉन्ड स्ट्रेंथ जो है वो अच्छी खासी बढ़ गई, बॉन्ड स्ट्रेंथ जो है वो बहुत ज्यादा हो गई. अच्छा अगर आपको स्टार्टिंग लेक्चर याद हो तो मैंने आपसे कहा था कि हम जानबूझ के जो ब्रेसेस हैं वो एक खास स्ट्रेंथ के साथ लगाते हैं. क्यों एक खास स्ट्रेंथ के साथ लगाते हैं? क्योंकि ये साल डेढ़ साल दो साल का ट्रीटमेंट है, उसके बाद वी डेफिनेटली हैव टू रिमूव द ब्रेसेस. सो बाय द टाइम वी आर रिमूविंग द ब्रेसेस देयर इज वन ऑफ द पॉसिबल कॉम्प्लिकेशन इज द क्रैक एंड डैमेज ऑफ द एनामल.
अब क्या इशू हुआ, तो मैं ईमान आपको याद है आपने इसको प्रेजेंट भी किया था, ईमान शाह हम जान पूछ के ब्रेसेस खास स्ट्रेंथ के साथ लगाते हैं, बाय द टाइम वी विल रिमूव द ब्रेसेस तो कहीं एनामल रक्चर ना हो जाए, दैट्स व्हाई, क्योंकि वो एक खास स्ट्रेंथ के साथ लगा हुआ है, दैट्स व्हाई यू नीड टू मॉडिफाई योर डाइट, दैट्स व्हाई यू नीड टू हैव अ वेरी केयरफुल ओरल हाइजीन रिजीम, ओरल हाइजीन के अलावा और हार्ड डाइट आप ना लें, क्योंकि वो ब्रेसेस को तोड़ेगा और जैसे तोड़ेगा वो ट्रीटमेंट आपका स्टॉप हो गया। यहाँ सिरेमिक ब्रेसेस में क्या हुआ कि आपका जो एनामल के साथ बॉन्ड हो गया बहुत स्ट्रॉन्ग, एंड देयर इज अ फियर ऑफ डीबॉन्डिंग और ब्रेकेज ऑफ द एनामल, तो ये तो काफी बड़ा डिसएडवांटेज है ना सर। तो काफी बड़ा डिसएडवांटेज है, मतलब वो मरीज के बाद जो है वो चीखे मारेगा। जस्ट इमेजिन कि आपने ये ट्रीटमेंट करवाया हो, जिस दिन आप ब्रेसेस उतरवाएं और ये सूरत हाल क्रिएट हुई हो, उसके बाद आप डॉक्टर आगा को रेफर कर दे कि इसके ऊपर क्राउन कर दें, और वो कहें कि जी हम तो डाइसिलिकेट सिलिकॉन डाइस का कौन सा मटेरियल है, डाइसिलिकेट जो आया हुआ ईमैक्स के नाम से, आपको ज्यादा पता होना चाहिए, लिथियम डाइसिलिकेट ऐसे ही है ना, तो वो तो उसके बहुत ज्यादा चार्ज करेंगे, ये तो बहुत बड़ा डिजास्टर है। तो मैं बात ये कर रहा था कि ये था पास्ट इशू, पास्ट में क्या होता था कि जो भी सिरेमिक ब्रेसेस होती थी वो सिलाइन कपलिंग एजेंट के साथ दे वर बॉन्डेड केमिकली। अब वैसे नॉर्मली आपको पता है कि जो मेटल ब्रैकेट्स हैं वो कैसे लगाई जाती हैं, मेटल ब्रैकेट्स आर बॉन्डेड विद द मैकेनिकल रिटेंशन। मैकेनिकल रिटेंशन कैसे, कि जब भी आप कंपोजिट फिलिंग करते हैं, आपको पता है ना कंपोजिट फिलिंग, मैं उसको डेप्थ में नहीं गया क्योंकि वो इसमें भी क्योर करते थे ना, जी बिल्कुल इसमें भी क्योर करते हैं, जी बिल्कुल क्योर करते हैं। आपको पता है जो कंपोजिट फिलिंग है वो आपकी केमिकली बॉन्ड नहीं की होती, या जो एनामल का जो ब्रेसेस का जो एडहेसिव वो केमिकली बॉन्ड नहीं किया होता सिंपल ब्रेसेस में, सिंपल यानी कि मेटल वाले ब्रेसेस में, तो क्या होता है कि आप एच करते हैं रॉड्स और इंटर रॉड के सर्फेस और एक रफ सर्फेस क्रिएट कर लेते हैं एच करके, एम आई राइट, उसके बाद वो एक प्राइमर लगाते हैं जो कि बेसिकली कंपोजिट होता है, उसके अंदर फिलर नहीं होता, प्राइमर और कंपोजिट में बेसिकली मेन डिफरेंस फिलर का, तो वो पेनिट्रेट कर जाता है, जो टैग्स जो डेवलप हुए हैं उन टैग्स के अंदर चला जाएगा, उन टैग्स के अंदर जाके वो मैकेनिकली लॉक कर लेगा। इसी तरह जो ब्रैकेट होती है वो ब्रैकेट के अंदर जो है वो मैश होता है, यानी कि सुराख होते हैं, जगह होती है कि उसके अंदर जो है वो पेनिट्रेट कर जाए कंपोजिट और वो मैकेनिकली लॉक कर जाते हैं। अब ये स्ट्रैटेजी थी मेटल वाले ब्रेसेस की, जो सिरेमिक वाले बनाए उनकी जो लेटेस्ट जनरेशन आई इन्होंने भी यही स्ट्रैटेजी कर ली, थोड़ा सा बल्कि हो गया, थोड़ा सा थिक हो गया अप्लायंस या ब्रैकेट का साइज, लेकिन जो है वो क्या हुआ कि आपकी जो ब्रैकेट का साइज थोड़ा सा बढ़ गया, लेकिन उन्होंने अंडरकट बना दिए जो लेटेस्ट जनरेशन ऑफ द ब्रैकेट है। कंफ्यूज नहीं करना, मैंने बात ईमान क्या की है, मैंने कहा कि स्टार्टिंग जनरेशन ऑफ द सिरेमिक ब्रेसेस में इशू ये आता था कि वो सिंपल कंपोजिट के साथ बॉन्ड नहीं करता था, तो दैट्स व्हाई यू यूज सिलाइन कपलिंग एजेंट, ठीक है, सिलाइन कपलिंग एजेंट जो है वो केमिकली बॉन्ड कर रहा होता था और उसकी बॉन्ड स्ट्रेंथ बहुत ज्यादा हो जाती थी। इस मसले को उन्होंने हल क्या निकाला कि जो लेटेस्ट जनरेशन ऑफ द सिरेमिक ब्रेसेस हैं उसके अंदर मैक्रो मैकेनिकल रिटेंशन है, यानी कि अंदर टैग्स बने हुए हैं, जब आप सिंपल कंपोजिट लगाते हैं तो इंस्टेड ऑफ दिस कि वो केमिकली सिरेमिक के साथ बॉन्ड करें वो इन टैग्स के अंदर चला जाता है और क्योर हो जाता है, हार्ड हो जाता है, जिसकी वजह से उसकी अंदर मैक्रो मैकेनिकल रिटेंशन आ जाती है। Have I made this point clear to everyone? Yes, sir. अच्छा जल्दी से रिपीट करते कोई फिर करूं सर? Yes, शाबाश, आप वॉलंटियर करते हैं। अच्छा इसमें बेसिकली सर आपने ये बताया है कि एक तो आपके जो पुरानी सिरेमिक की वो होती थी उसमें हमें कपलिंग एजेंट लगाते थे पहले और उसके ऊपर हम सिलाइन कपलिंग एजेंट, द वर्ड इज सिलाइन कपलिंग एजेंट, तो उससे ये होता था कि जो सिलाइन कपलिंग एजेंट है कि उसकी स्ट्रेंथ एक्सट्रीमली हाई हो जाती थी और उसमें हमारे पास फियर होता था कि ये इनामल हमारा चिप ऑफ वगैरह ना कर जाए, वेयरएज जो न्यूअर जनरेशन आई है इसमें कॉम्पोजिट लगा होता है आपने कहा था, जी जी सिंपल कॉम्पोजिट है, सिंपल जी सिंपल कॉम्पोजिट के साथ जब वो लग जाता है तो वो भी जो टैग्स होते हैं उसके साथ बॉन्ड करता है और बेहतर मतलब बेटर टू रिमूव होता है जब करते हैं, सॉरी मुझे वर्ड मिल गया जो आपने बोला था,
इसकी बॉन्डिंग का माइक्रो मैकेनिकल है ना, वो आपकी मेटल वाले ब्रेसेस में होती है, उसके अंदर मेश वर्क जो है वो बहुत स्मॉल स्मॉल होता है. माइक्रो का मतलब क्या है कि बहुत स्मॉल टैग्स के अंदर वो जा रहा है. मैक्रो मैकेनिकल रिटेंशन का मतलब क्या है कि वो टैग्स बहुत बड़े बड़े हैं सिरेमिक के, और इन टैग्स के अंदर जो है वो कंपोजिट पेनिट्रेट करके उसके अंदर लॉक करके. अच्छा ये सारी ना हवाई बातें हैं. ये जब एक मेटल का ब्रेसेस हाथ में होता है ना, मैं 5 सालों से ये जो पढ़ा रहा हूँ टॉपिक, तो मैं हमेशा क्लास में डिस्ट्रीब्यूट कर देता होता था. अब ये पॉसिबल नहीं है, लेकिन आप ना CR एंड GR प्लीज इसको याद रखिएगा. आपने मुझे रिमाइंड कराना है, मैं आपको ना ये ला के दिखाऊंगा. जब ये चीज हाथ में पकड़ कर देखोगे ना तो फिर आपको उसकी समझ आएगी. बहरहाल अगर आप अभी समझ आ गई है तो यू आर एक्स्ट्राऑर्डिनरी इंटेलिजेंट, लेकिन ये चीज हाथ में जब आपको समझ आएगी ना टैग्स और, तो फिर आपको अच्छे से समझ आएगा. इसको नोट कर लेंगे, मैं दिखाऊंगा आपको. मूविंग ऑन, हम बात कर रहे हैं डिसएडवांटेजेस ऑफ द सिरेमिक ब्रेसेस की. पहला हमने डिसएडवांटेज ये किया कि सिरेमिक ब्रैकेट्स को बॉन्ड करना मुश्किल है, दैट्स व्हाई वी हैड टू यूज सिलाइन कपलिंग एजेंट इन द लास्ट जनरेशन, और अब हम जो है वो यूज करते हैं मैक्रो मैकेनिकल रिटेंशन, जिसकी वजह से उसका थिकनेस जो है वो इंक्रीज करके. थिकनेस इंक्रीज करेगा तो क्या मसला होगा? एनी इंटेलिजेंट थिकनेस ऑफ द ब्रैकेट इंक्रीज कर जाएगी तो क्या मसला होगा? चिपके भी होने के चांसेस ज्यादा हो जाएंगे उसके. शाबाश, देखो उसका साइज ज्यादा है ना, ब्रैकेट का साइज बड़ा है तो उसके ऊपर खाना खाते हुए फोर्सेस ज्यादा पड़ेंगी, सरफेस एरिया उसका इंक्रीज कर गया. लॉजिकल, कॉमन सेंस, ठीक है ना. दूसरा क्या है कि चीक में आपको क्या लगेगा, अगर जो ब्रैकेट का साइज छोटा है स्मॉल है तो वो आपके चीक के ऊपर इतना ज्यादा फील नहीं होगा, लेकिन अगर ब्रैकेट का साइज जो है वो अच्छा खासा बड़ा है तो क्या होगा कि चीक के ऊपर उसकी अच्छी खासी इरिटेशंस आ रही होंगी. ठीक है, तो ये आगे हम बढ़ते हैं डिसएडवांटेजेस ऑफ द सिरेमिक ब्रैकेट्स. तीसरा है फ्रिक्शनल रेजिस्टेंस. फ्रिक्शनल रेजिस्टेंस आपको पता है, इसको मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूँ. जो मेटल ब्रेसेस होते थे तो उसमें क्या है कि आपके पास एक स्लॉट है, ये हम साइड व्यू ऑफ द ब्रेसेस देख रहे हैं. ठीक है, इस स्लॉट के अंदर ये स्टेनलेस स्टील की बनी हुई है और जो वायर है ये भी स्टेनलेस स्टील की है, तो वो दो बिल्कुल सेम मटेरियल हैं. तो इनके आपस में जो है ना फ्रिक्शन वो बहुत कम है. यहाँ पर क्या सिचुएशन है कि वायर आपकी रही स्टेनलेस स्टील और इधर जो ब्रैकेट है वो आपका हो गया सेरामिक का. ठीक है, तो जब सेरामिक का ब्रैकेट है और ये वायर है, अब इनके जो सरफेस के दरमियान में जो कॉन्टेक्ट बन रहा है, अच्छा ये आपको पता है कि जो सेरामिक ब्रैकेट्स हैं ये बिल्कुल ब्रिटल हैं, बिल्कुल ब्रिटल हैं. ब्रिटल का मतलब क्या है कि इसके टूट जाएगा लेकिन इसने बेंड नहीं होना. ठीक है, ब्रिटल से क्या कॉन्सेप्ट है कि ये बिल्कुल इसके ऊपर ज्यादा फोर्सेस दी सब कुछ किया तो ये टूट सकता है लेकिन इसने बेंड नहीं होना. तो क्या हुआ कि इसकी सरफेस स्टेनलेस स्टील और सेरेमिक के दरमियान में जो रेजिस्टेंस आएगी, जो फ्रिक्शन आएगी, वो इतनी ज्यादा होगी कि वो स्लाइडिंग मैकेनिक्स, स्लाइडिंग मैकेनिक्स क्या होता है कि ये वायर जो है वो स्लाइड करते हुए पीछे जाएगी और अगर सामने के ब्रैकेट्स यानी कि इंसाइजर्स और किनाइन से वो वायर है तो वो साइमल्टेनियसली जो है वो इंसाइजर्स किनाइन को साथ साथ पीछे ले जाएगी. यहाँ पे क्या इशू है कि मतलब जैसे कि ये आपका सेंट्रल साइजर है, लैटरल साइजर है, किनाइन है, इनके ऊपर ब्रेसेस लगे हुए हैं, ये वायर पास कर रही है और ये वायर पास कर रही है प्री मोलर से और मोलर से. ठीक है, अगर यहाँ पे सेरामिक लगे हुए हैं तो ये वायर जब पीछे की तरफ गुजरेगी, जब हम एक्सट्रैक्शन स्पेस क्लोज कर रहे हैं, ये दांत पीछे की तरफ जा रहे हैं, तो क्या होगा कि यहाँ पर अगर फ्रिक्शन बहुत ज्यादा तो रुक जाएगी, इनकी मूवमेंट स्टॉप हो जाएगी. थोड़ा सा मुश्किल हो गया, मैं इसको सादा जबान में एक्सप्लेन करता हूँ. देखो बेटा, हम सामने के दांतों जो प्रोमिनेंट इंसाइजर्स होते हैं उनकी प्रोमिनेंस को हम रिड्यूस कैसे करते हैं? हम उनकी प्रोमिनेंस ऐसे रिड्यूस करते हैं, मेनी अ टाइम्स वी डू द एक्सट्रैक्शन, दांत निकाला, सामने ब्रेसेस लगाए, पीछे ब्रेसेस लगाए और एक वायर पास की. वायर क्या करती है, आहिस्ता आहिस्ता वायर को आप पीछे की तरफ खींचेंगे, जब वो वायर पीछे जा रही है तो वो सामने वाले दांतों को साथ लेके पीछे की तरफ जा रही है. ठीक है, तो क्या हुआ कि दिस वायर हैज टू स्लाइड फ्रॉम द पोस्टीरियर ब्रैकेट. ठीक है, अब अगर मसला है कि यहाँ पर फ्रिक्शन बहुत ज्यादा है, यहाँ पे फ्रिक्शन बहुत ज्यादा है तो इसकी वजह से जो है वो आपकी स्लाइडिंग मैकेनिक्स स्टॉप हो जाएगा, ज्यादा फोर्स लगानी पड़ेगी. आमना ये बात एक्सप्लेन करो जरा. तो ये प्री मोलर और मोलर, ये ज्यादा है,
बेटा जहां पर भी आपकी जो प्रीमोलर की ब्रैकेट्स लगी हुई हैं वो जहां पर भी सिरेमिक ब्रैकेट्स लगी हुई हैं अगर तो वायर ने उससे पास करना है, मैं आपको ना शॉर्टकट भी इसके बताता हूं। सर कहने का मतलब यहां पे फंस गई है वायर, यहां मतलब... पे जो है ना फ्रिक्शन बहुत ज्यादा है, तो एक स्मार्ट ऑप्शन, इसकी एक स्मार्ट ऑप्शन बताऊं आपको, यहाँ पे मेटल की लगा दो, सामने ब्रेसेस, सामने जो है सिरेमिक लगा लो, इस प्री मोलर और इस मोलर के ऊपर मेटल की लगा लो। सर आप ये समझाएं फ्रिक्शन ज्यादा से आप ये कह रहे हैं कि फोर्सेस पे ज्यादा लग रहे हैं। मेरा कहने का मतलब यह है कि ये जो ब्रैकेट है ये है सिरेमिक की, जो वायर है वो स्टेनलेस स्टील, जब ये दोनों तारे दोनों सर्फेसेस आपस में टकराएंगी तो फ्रिक्शन बहुत ज्यादा होगी, तो फ्रिक्शन बहुत ज्यादा होगी एज कम्पेयर टू द स्टेनलेस स्टील। जब स्टेनलेस स्टील की ब्रैकेट होती है और जब स्टेनलेस स्टील का वायर होती है, तो दोनों क्योंकि स्टेनलेस स्टील है तो ये बिल्कुल मुलायम सी सरफेस होती है और ये आराम से रगड़ते हुए चले जाते हैं। यहाँ क्या है कि सिरेमिक ब्रैकेट और स्टेनलेस स्टील के दरमियान फ्रिक्शन बहुत ज्यादा है, तो जब हम वायर को पीछे की तरफ खींचते हैं, तो इसने वायर हैज टू स्लाइड through the brackets of the premolar and the molar. तो अब अगर यहाँ पे सिरेमिक ब्रैकेट्स लगी हुई हैं तो और जिसके अंदर से वायर ने होके गुजरना है तो इसकी वजह से इसकी रेजिस्टेंस और फ्रिक्शन बहुत ज्यादा आ रही होगी। जी सर समझ आ गया। ठीक है फिर आप इसको एक्सप्लेन करें। अच्छा सर बेसिकली आप ये कह रहे हैं कि अगर हमारे कोई प्रोट्रूजन है इंसाइजर्स की तो उसके लिए हमें एक्सट्रैक्शन की जरूरत होती है, तो एक्सट्रैक्शन स्पेस को क्लोज करने के लिए हमें पीछे तार की तरफ खींचना पड़ता है। जब पीछे तार खींचते हैं तो ये जो फ्रिक्शन क्रिएट हो रहा है स्टेनलेस स्टील वायर की और सिरेमिक ब्रैकेट में वो इंक्रीज होता है पोस्टीरियर डाउन में जैसे प्रीमोलर्स और मोलर्स में। इसकी वजह से जो हमने एक्सट्रैक्शन स्पेस क्लोज करना था वो होता नहीं है क्योंकि जो प्रोट्रूडेड इंसाइजर्स होते हैं वो पीछे की तरफ स्लाइडिंग मूवमेंट नहीं हो पाते फ्रिक्शन की वजह से। ठीक है शाबाश। किसी और को ये चीज नहीं समझ आई तो मैं री एक्सप्लेन करूं या समझ मैं आगे बढूं? शुड आई मूव ऑन? ओके जी सर आगे है। ठीक है सो मूविंग ऑन, हम बात करें डिसएडवांटेजेस की। हमने कोई जल्दी से रिवाइज कराओ ईमान, हमने क्या क्या डिसएडवांटेजेस बात की बात कर ली है? सर बेसिकली डिसएडवांटेजेस में आप सर एक चीज पूछनी है आपसे। जी बेटा। सर मैं कह रहा था कि फ्रिक्शन हमें हमें नहीं चाहिए होती, हमें चाहिए होती है या नहीं चाहिए होती फॉर द ऑर्थोडोंटिक मतलब मूवमेंट? अगर एक स्लॉट के बीच में से वायर पास कर दिया है जैसे सर जैसे देखें ये एक सेकंड सर वायर पास कर दिया है, सिंपलीफाई इसका आंसर देता हूं। Friction is good at certain situation the friction is required and at certain situation the friction is disadvantage. Just like the scenario which I discussed with you कि जैसे कि wire slide कर रही है premolar या molar से तो वहाँ पर जो friction है वो disadvantage है, लेकिन अगर कोई दांत derotated है rotated है उसमें से wire pass करी तो friction होगी तो वो सीधा होगा ना, या अगर आपने torque देना है तो वो torque कब आएगा जब वो अगर wire slip की जा रही है उसमें से तो वो टॉर्क तो एक्सप्रेस नहीं होगा, तो फ्रिक्शन इज रिक्वायर्ड एट सर्टेन पोजीशंस। तो यस आई लेट मी आंसर योर क्वेश्चन कि फ्रिक्शन इज गुड एट सर्टेन बट द स्कोप ऑफ द आंसर ऑफ योर दिस क्वेश्चन इज नॉट एट अंडरग्राउंड लेवल, क्योंकि द फिक्स अप्लायंस जो है ना दिस इज समथिंग कि इसके ऊपर पूरी पूरी बुक्स हैं और हम अंडरग्राउंड में ना जस्ट बेसिक इंट्रोडक्शन दे रहे हैं। माइंड में ये रखें कि फ्रिक्शन एट इज गुड एट सर्टेन सिचुएशन एंड बैड एट सर्टेन सिचुएशंस। जो आपने बात की कि हमने जो स्पेस क्लोज करनी है तो हमें एट दी इंटीरियर पोर्शन हमें फ्रिक्शन चाहिए होगी और जो एट दी मतलब प्री मोलर और मोलर एरिया वहां पे फ्रिक्शन नहीं चाहिए होगी, ऐसे ही है? अमेजिंग अमेजिंग यस एग्जैक्टली सही। ठीक ठीक सही है। आप ही किसी अंडरग्रेड बुक में ये नहीं लिखा होगा फ्रिक्शन के बारे में, फ्रिक्शन या इसकी एडवांटेज डिसएडवांटेज,
कि इसका स्कोप अंडरग्रेड लेवल पे नहीं है, लेकिन आपने जो कॉन्सेप्ट बना लिया है वो बिल्कुल सही है, जो आपने फ्रेज किया वो बिल्कुल सही है. अनिला बता देना जब शुरू करना. क्या कह रही हैं सर? अनिला बता देना जब शुरू करना. जी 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 सर. तो 38 हो गए हैं, आप स्टार्ट करवा दें. अच्छा, अगर नेक्स्ट डिसएडवांटेज 38 स्टूडेंट्स हो गए. ब्रैकेट्स ब्रेकेज. ब्रैकेट्स ब्रेकेज का मतलब क्या है कि हमने कहा कि ब्रैकेट्स की थिकनेस हमने इंक्रीज की मैक्रो मैकेनिकल टेंशन की वजह से. अब हमने क्या किया कि उसकी थिकनेस इंक्रीज करने की वजह से एक इशू क्या आता है कि ये जो सिरेमिक के ब्रेसेस हैं ये बहुत ज़्यादा ब्रिटल होते हैं. ब्रिटल होने की वजह से ये टूट जाते हैं. यानी कि ये अगर सिरेमिक का पूरा ब्रैकेट है, चार उसके विंग हैं, तो ये विंग टूट जाएगा, ये विंग टूट जाएगा. ठीक है, इसकी बहुत ज्यादा, और ये बहुत कॉमनली देखने में आता है कि इसका जो ब्रैकेट्स है. बाकी आपने सिरेमिक के क्राउन एंड ब्रिज में पढ़ा होगा कि जब अपोजिंग टूथ जो है वो, ये आपको पता है कि जो सिरेमिक है दिस इज 9 टाइम हार्डर देन द नेचुरल एनामल. तो जब एक सिरेमिक टूथ टच करता है अपोजिंग एनामल से तो अट्रियन होने के चांसेस होते हैं. अब यहाँ पे क्या मसला है कि फॉर एग्जाम्पल मैं बात करूं कि आपके पास ये केनाइन है, इस केनाइन से अपर केनाइन के टिप जो है वो टच कर रही है. अगर लोअर केनाइन या लोअर इंसाइजर के साथ, फॉर एग्जाम्पल आपके पास डीप बाइट का केस है, नीचे आपने सिरेमिक ब्रेसेस लगा दी, अब अपर के इंसाइजर्स या अपर केनाइन किसी भी अपोजिंग जो है वो सिरेमिक की ब्रैकेट से टच करेगा तो क्या होगा? देयर इज अ पॉसिबिलिटी, क्योंकि ये बहुत ज्यादा ब्रिटल है, इसने तो ट्रियन या रब नहीं होना, होगा क्या कि जो साउंड टूथ एनामल या साउंड एनामल है उसके अंदर जो है वो अट्रियन आ जाएगी. ठीक है, तो दिस इज द वन ऑफ द कॉम्प्लिकेशन एंड पॉसिबल प्रॉब्लम. जब भी मेरी बात याद रखो बेटा, एक होता है टेक होम मैसेज. ठीक है, आज के लेक्चर का जो टेक होम मैसेज है ना, सब कुछ भूल जाना सारी जिंदगी में, एक बात आज के लेक्चर की याद रखना. और वो बात क्या है? वो बात ये है कि प्रैक्टिकल लाइफ में जब भी सिरेमिक ब्रेसेस का पेशेंट करो, हर अपॉइंटमेंट पे आपने ये चेक करना है कि कोई नेचुरल दांत किसी ब्रेसेस से टकरा तो नहीं रहा, क्योंकि इंडिकेशन भूल जाओ, कॉन्ट्राइंडिकेशन सब कुछ भूल जाओ प्रैक्टिकल लाइफ में 10 years डाउन द रोड. बस ये बात याद रखना कि अगर आपके पास किसी सिरेमिक ब्रेसेस का पेशेंट कर रहे हो, हर अपॉइंटमेंट पर आप ये देख करना कि कोई नेचुरल स्ट्रक्चर जो है वो लोअर इंसाइजर्स से अपर इंसाइजर्स या अपर केनाइन लोअर, ये ना मैं आपस की बात बता रहा हूँ, ये मैं गलती कर चुका हूँ. ठीक है, फिर बाद में मरीज को तो नहीं पता लगा, लेकिन मुझे काफी शर्मिंदगी हुई कि अच्छा यार ये मैं से नोट नहीं किया, मेरे से ये मिस्टेक हो चुकी हुई है. तो आई एम वेरी ओपन कि मैं बता सकता हूँ कि मतलब स्टार्ट में हर किसी से कैरियर में होती हैं गलतियाँ, तो लेकिन अल्लाह का शुक्र है टूटा नहीं, थैंक्स टू द ब्रैकेट सिस्टम. अच्छा, तीसरा हमने बात किया कि अब इसको डीबॉन्ड करने का इशू क्या था कि इसकी स्ट्रेंथ बहुत ज्यादा थी तो मैक्रो मैकेनिकल आ गए. दूसरा ने क्या किया कि इस ब्रैकेट के अंदर कुछ ना स्ट्रेस रिलीफ एरिया बना दिया, यानी कि एक ना ब्रेकेज पॉइंट बना दिया. जब भी आप इसके ऊपर फोर्स लगाएंगे वो, क्योंकि कम स्ट्रेंथ का कुछ एरिया होगा, वो टक करके पूरी ब्रैकेट टूट जाएगी. सर एक सवाल है, ये ना मैं ना आपके सामने तोड़ के दिखाऊंगा तो फिर मजा आएगा. ठीक है, इसके अंदर ना ऐसे स्ट्रेस एरियाज होते हैं कि जब इसके ऊपर आप प्लायर रख के और स्पेसिफिक मैनुअल जो स्पेसिफिक प्लायर जो इस ब्रैकेट के साथ आता है जिस कंपनी का होगा, उन्होंने दरमियान में कुछ ना ऐसे एरियाज छोड़े होते हैं जहां पर वीक पार्ट ऑफ द ब्रैकेट है, आप उसको प्रेस करेंगे कड़क से पूरी ब्रैकेट टूट जाएगी. जी इकरम. सर मैंने पूछना था, ये जो ब्रैकेट ब्रेकेज है और अट्रीशन, ये मेटल ब्रैकेट्स के साथ भी होते हैं क्या? नहीं, मेटल ब्रैकेट क्योंकि ना मेलिएबल है और बेंडेबल है, मेटल ब्रैकेट इतनी ज्यादा ब्रिटल नहीं है. अगर आपका नेचुरल टूथ मेटल ब्रैकेट के साथ टकराएगा तो क्या होगा, आपके टीथ के ऊपर अट्रीशन नहीं होगी, बल्कि ये चांसेस है कि वो ना हल्का सा डिस्टॉर्ट कर जाए आपका मेटल ब्रैकेट, तो वो मतलब अट्रीशन नहीं होगी. ठीक है सर. ठीक है, और क्योंकि ये आपको सबसे ज्यादा देखना होगा डीप बाइट क्लास 2 डिव 2 के केसेस में. क्यों क्लास 2 डिव 2 के केसेस में, कैन यू टेल मी? क्योंकि उसमें ओवरचेक बहुत कम है. ओवरबाइट केसेस में क्यों? क्योंकि अपर इंसाइजर्स को ओवरलैप ही ज्यादा कर रहे हैं. ठीक है,
So we talked about the advantages, we talked about the disadvantages. Quickly revise karte hain, instead of this ki aap isko bhule. Disadvantages kya hain ki hame usko koi aap mein se koi karte hai. Ab main karungi, aap mein se koi karna chahte hai volunteer. अच्छा डिसएडवांटेजेस क्या हैं कि वो बॉन्ड करते हुए उसकी बॉन्ड स्ट्रेंथ सेलाइन कपलिंग एजेंट से काफी ज्यादा आती थी. ये कुछ इशू था, वो इशू सॉल्व हुआ मैक्रो मैकेनिकल रिटेंशन की वजह से, जिसकी वजह से थिकनेस ऑफ द ब्रैकेट वो बढ़ गई, फ्रिक्शन रेजिस्टेंस बहुत ज्यादा आती थी. देर वॉज अ पॉसिबल कॉम्प्लिकेशन कि वो ब्रैकेट का कोई एज जो है वो टूट जाए. देर वॉज अ पॉसिबल कॉम्प्लिकेशन कि इफ द नेचुरल टूथ स्ट्रक्चर इज टचिंग टू द सेरामिक ब्रैकेट, देन देर इज अ पॉसिबिलिटी ऑफ द ट्रीगन ऑफ द नेचुरल टूथ स्ट्रक्चर. एंड वी हैड द इशू ऑफ द डीबॉन्डिंग बिकॉज ऑफ द एनी पॉसिबल कॉम्प्लिकेशन ऑफ द ब्रेकेज ऑफ द साउंड एनामल स्ट्रक्चर. दैट्स व्हाई वी हैव डेवलप्ड मैक्रो मैकेनिकल रिटेंशन एज वेल एज काइंड ऑफ एन स्पेशल plier which debond the ceramic braces on certain areas, and the bracket has got like certain stressed area. That's why they break in a particular way. Moving on, सिरेमिक ब्रैकेट्स के बाद हमारे पास स्टैटिक वायर्स थी. दो टाइप की स्टैटिक स्टैटिक वायर्स क्या है, मतलब देखो यार बात ये सिंपल सी कि अगर आपने सिरेमिक के ब्रेसेस लगा दिए, सब कुछ कर दिया और ऊपर से वायर आप पास कर रहे हैं, तो जो वायर है वही अगर मेटल की है या वो विजिबल है तो क्या होएगा कि उसकी विजिबिलिटी आएगी. सिंपल दो बातें आपकी किताब में लिखी हुई है, हम उसी पर रहते हैं. एक स्ट्रैटेजी उन्होंने ये निकाली कि उसको किसी चीज से टेफ्लॉन कोटिंग से कवर कर लें, कि किसी चीज से कवर कर लिया जाए. वन, अब इसके साथ क्या है कि इशू क्या आएगा कि ये वियर ऑफ करेगी, टियर ऑफ करेगी और ये यहाँ से टूट सकता है. ठीक है, टूट यानी कि जो उसकी कवरिंग है वो टूट सकती है. दूसरी जो है ना वो एडवांसमेंट क्या आई कि ऐसी उन्होंने कवरिंग की जैसे रोडियम के साथ कि जो मैट सरफेस और वो बिल्कुल ना वायर लगी हुई नजर नहीं आ रही थी. अच्छा, ये प्रैक्टिकली स्पीकिंग बच्चों ये बात बिल्कुल अपनी इनिशियल फेज और इनिशियल स्टेजेस पे है कि अभी तक ना आज के दिन तक हम ये यूज नहीं करते बिकॉज ऑफ द अनप्रेडिक्टेबली एंड लैक ऑफ द साइंटिफिक डाटा अवेलेबल. ठीक है, सो मूविंग ऑन, स्टैटिक वायर में मैंने दो बातें की. हमारे पास दो टाइप की वायर हैं, एक है कोटेड और दूसरी है जिसके ऊपर जो है वो रोडियम की कोटिंग हुई हुई है और उसकी विजिबिलिटी जो है वो कम हो जाती है और रिफ्लेक्शन ऑफ द वायर जो है वो कम हो जाती है. मूविंग ऑन, लिंगुअल अप्लायंसेस, इसके एडवांटेज डिसएडवांटेजेस आपको आने चाहिए. लिंगुअल अप्लायंस सिंपल कॉमन सेंस, थोड़ा सा मैं इसको स्पीड अप कर रहा हूँ ताकि मैं विद इन 10 मिनट्स टाइम के साथ खत्म कर दें. लिंगुअल अप्लायंस, नाम के साथ पता चल रहा है कि ऑन द लिंगुअल एस्पेक्ट द ब्रैकेट्स हैव बीन अटैच्ड और ये किस तरीके से काम कर रहे हैं कि ये इसके अंदर जो है वो वायर पास करते हैं जिस तरह फिक्स ब्रेसेस की स्ट्रैटेजी थी, एंड दे आर वर्किंग एग्जैक्टली इन अ सिमिलर वे, बट देर आर सर्टन डिफरेंसेस. डिफरेंसेस कैसे कि आपको पता है इसकी मॉर्फोलॉजी ऑफ द टीथ ऑन द लिंगुअल एस्पेक्ट इज क्वाइट क्वाइट डिफरेंट. ठीक है, जब उनकी मॉर्फोलॉजी जो है डिफरेंट है, आपने इनके ऊपर ब्रैकेट्स लगा के स्ट्रेट वायर पास कर दी. अब स्ट्रेट वायर पास की तो ये दांत आगे पीछे हो सकते हैं बिकॉज ऑफ द डिफरेंस ऑफ द अटैचमेंट. ये बात थोड़ी सी मुश्किल है, मैं समझाता हूँ आपको. अच्छा बच्चों, ये जरा गौर फरमाइएगा, ये सेंट्रल इंसाइजर है, इसकी थिकनेस है लाइक 1 मिलीमीटर मिसाल के तौर पर, और ये सेंट्रल इंसाइजर है, इसकी थिकनेस है 1.5 मिलीमीटर. समझ आई? ठीक है, क्यों 1.5 है, क्योंकि इसकी जो मॉर्फोलॉजी ऑफ द पैलेटल एस्पेक्ट है वो डिफरेंट है, नेचुरली बना हुआ है. अब क्या कर सकते हैं, आपने इसके ऊपर भी अटैचमेंट लगा दिया, आपने इसके ऊपर भी अटैचमेंट लगा दिया, अब दोनों की थिकनेस जो है वो डिफरेंट है. आपने क्या किया कि एक वायर पास की जो बिल्कुल सीधी थी, स्ट्रेट वायर कॉन्सेप्ट है ना आपको, बिल्कुल स्ट्रेट वायर आपने पास की जो पीछे से पास कर रही है. यहां तक समझ आ गए? अभी तक मैंने क्या बात की है, मैंने कहा कि दो सेंट्रल इंसाइजर हैं, इनकी जो मॉर्फोलॉजी पैलेटल एस्पेक्ट से बिल्कुल डिफरेंट है, एक 1 मिलीमीटर की थिकनेस है, दूसरे की थिकनेस 1.5 मिलीमीटर. हुआ क्या कि इनके पीछे ब्रैकेट लगी हुई, आपने स्ट्रेट वायर पास कर दी, वायर पास कर रही है. अब क्योंकि इसकी थिकनेस जो है वो एक दांत की ज्यादा है, वायर बिल्कुल फ्लैट है, बिल्कुल फ्लैट है, तो हुआ क्या कि जो एक
मिलीमीटर की थिकनेस वाला दांत यहाँ है, जिसकी थिकनेस ज्यादा है वो ऑटोमेटिकली आगे की तरफ चला जाएगा 0.5 मिलीमीटर. क्यों आगे चला जाएगा? क्योंकि वायर तो बिल्कुल स्ट्रेट गुजर रही है, आपने ब्रेसेस पीछे लगाया, और जो आपकी इन एंड आउट थिकनेस है, ये अगर आपने फिक्स अप्लायंसेस में इन एंड आउट थिकनेस जब आप पढ़ोगे आज शाम को, तो आपको समझ आएगा इन एंड आउट थिकनेस को आपने फिक्स अप्लायंस की ब्रैकेट्स में कैसे एडजस्ट किया, उनके थिकनेस को, उनके थिकनेसेस को एडजस्ट करके. ईमान शाह, ये बात समझ आई कि मैं रिपीट करूं? क्या समझ आया आपको? सर ये थोड़ा सा एंड से रिपीट कर देंगे, मैं शुरू वाला तो मुझे समझ आ गई, उसके बाद में जरा लॉस्ट हो गई. ओके, बात क्या है कि आपने जो वायर पास की वो बिल्कुल स्ट्रेट वायर पास की, मतलब एक शेप में वायर पास की, इस तरह से ये शेप होती है ना वायर की, ये मैं सही तरह ड्रॉ नहीं कर पाया. अब अगर किसी दांत की थिकनेस जो है वो ज्यादा है तो वो ऑटोमेटिकली आगे की तरफ चला जाएगा. थिकनेस ज्यादा है ना, जो ब्रैकेट का साइज आपने सेम रखा, वायर तो सीधी गुजर रही है, तो ये ऑटोमेटिकली आगे की तरफ चला जाएगा. इस बात पे जरा सोचें, गौर करें. जी सर, ठीक है, समझ आई बात? जी ठीक है. अब आप सर अभी टेस्ट करवाना है, कब तक फिनिश होगा, कितना टाइम है? मुझे आप 5 मिनट दे दें, मैं एडवांटेज डिसएडवांटेजेस जो है ना वो मैं एक्सप्लेन कर दूं. अच्छा बच्चों, आपकी क्लास तो नहीं 11 बजे के बाद कोई? जी सर है रोटेशन. अच्छा चलो, मुझे सिर्फ 5 मिनट आप दे दें. तो ये बात समझ आई इकरा आपको? जी सर आई है. डिफरेंसेस ऑफ द मॉर्फोलॉजी, यू हैव इंक्रीज एंड डिक्रीज थिकनेसेस ऑफ द एनामल. तो मॉर्फोलॉजी डिफरेंट है तो वो उसका अटैचमेंट होना भी डिफरेंट है. सामने तो बड़ा आसान सान था कि आपने सामने ब्रेसेस लगा दिया, अब इसकी मॉर्फोलॉजी डिफरेंट है तो यू हैव टू मेक अ कॉम्प्रोमाइज. स्टूडेंट्स प्लीज अलाउ मी कि मैं थोड़ा सा फास्ट चलूं और मैं इसको खत्म कर देता हूं. मूविंग ऑन सर, मुझे बस एक छोटा सा सवाल है. जी प्लीज. सर ये अगर हम लिंगुअल साइड पे लगा रहे हैं तो जो सिंगुलम्स और पैलेटल फोसा है तो उसके अंदर ब्रेसेस अटैच हो जाते हैं? ये डिपेंड करता है कि उसकी कौन सी कंपनी, कौन सी टाइप है. यू हैव वन काइंड ऑफ द ब्रेसेस जस्ट लाइक दिस, एंड देयर आर सो मेनी कंपनीज एंड टाइप ऑफ द ब्रेसेस. देयर आर फ्यू कंपनीज जो पूरे सांत के सरफेस को एंगेज करते हैं, देयर आर फ्यू कंपनीज जो बहुत ही कम एरियाज को एंगेज करते हैं. एज पर स्पेसिफिकली आंसरिंग योर क्वेश्चन, दिस डिपेंड अपॉन द स्पेसिफिकेशन एंड डिपेंड अपॉन द कंपनी, एंड द एग्जैक्ट लोकेशन इज नॉट डिटरमिंड. ग्लेबियल में तो होता है, लिंगुअल में जो है वो क्या करते हैं कि आप जो है वो उसकी पोजीशन एडजस्ट करते हैं और वायर बेंडिंग के साथ उसकी पोजीशन एडजस्ट हो रही होती है. ठीक है, ठीक है. अच्छा अब इसके क्या एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस हैं? यार एडवांटेजेस की हमने बात की कि जी स्थाटिक है, जाहिर बात है नजर ही कुछ नहीं आ रहा. ठीक है, नो पॉसिबिलिटी ऑफ द लेबियल. जो लेबियल एक्सपेक्ट के ऊपर जो ब्रेसेस लगे हुए हैं उसमें क्या होता है कि डी कैल्सिफिकेशन वॉज वन ऑफ द मेजर डिसएडवांटेज एंड कॉम्प्लिकेशन ऑफ द फिक्स ब्रेसेस बिकॉज ऑफ द प्लाक अटैचमेंट अराउंड द ब्रेसेस. Or this will start decalcification and kind of the initiation of the caries process. That's why leading to the small whitey patch appearances on the labial surfaces of the enamel. Because the braces are attached on the palatal aspect or on the lingual aspect, if you have this kind of the complication, this would be on the invisible areas of the teeth. So you would be having, like if you would have white spot lesion, because they are on the palatal aspect or lingual aspect, they will not be visible. So the, what are the advantages? You have the static braces. There is no risk of the enamel decalcification. Okay. Teesri baat ye hai ki jo position of the teeth, that can be very easily seen. Common sense. Aapke paas labial brackets lage hain, samne daant lage nazar, samne jo hai wo braces laga hua hai. To position of teeth jo hai wo bahut acche tarike se visible nahi hai. Yahan kya hai ki lingual aspect pe braces laga hua hai, to position of teeth jo hai, they can be very very easily seen. ठीक है, तीसरा जो चौथा जो एडवांटेज है वो है बाइट प्लेन इफेक्ट. बाइट प्लेन इफेक्ट, या आपने मैडम सादिया ने आपको पढ़ाया होगा कि यहाँ पर इंसाइजर और केनाइन के ऊपर बाइट प्लेन आ रही है, यानी कि जिस तरह इंटीरियर बाइट प्लेन था, तो इस तरह से जो अप्लायंसेस हैं दे आर एक्टिंग एज अ बाइट प्लेन. याद हो गया, कुछ जल्दी से रिपीट करें. क्या फायदा है? स्थैटिक है, डीकैल्सिफिकेशन होने के चांसेस नहीं है, पोजिशन ऑफ द टीथ कैन बी वेरी इजिली सीन, और इसका एक बाइट प्लेन इफेक्ट है. जल्दी से बताओ क्या है. आमना सर, सबसे पहले हमारे पास इसमें एस्थेटिक्स अच्छे होते हैं, उसके बाद जो रिस्क ऑफ डीकैल्सिफिकेशन ऑफ इनामल होता है वो हमारे पास इसमें नहीं होता. पोजीशन ऑफ टीथ इसमें बहुत क्लियरली विजिबल होती है, और जो ये लिंगुअल ब्रेसेस होते हैं ये एक बाइट प्लेन क्रिएट करते हैं अपर इंसाइजर्स और केनाइंस के ऊपर. ओके, प्लीज अलाउ मी कि मैं आपको इसके मेमोनिक्स भी याद करा दूं. मेमोनिक्स इसे क्या है? ABCD. A फॉर एस्थेटिक, B फॉर बाइट प्लेन,
सी फॉर सीन, वैसे तो सीन एस से होता है लेकिन थोड़ी सी मेरी बात मान ले, सी फॉर सीन कर लें, ठीक है. एंड डी फॉर डीकल्सिफिकेशन, क्या बात हुई, एस्थेटिक है. डी फॉर सॉरी ए फॉर एस्थेटिक, बी फॉर ब्लाइट पेन इफेक्ट, सी फॉर पोजिशन ऑफ द टीथ कैन बी वेरी इजिली सीन, एंड डी फॉर डीकल्सिफिकेशन और जो एनामल के जो डीकल्सिफिकेशन. याद हो गया? Yes, sir. ईमान, ईमान फयाज, एमन फयाज, और क्या है, एबीसीडी से क्या बनता है? सर ए से एस्थेटिक है, बी से ब्राइट प्लेन बनाता है, सी से जो है वो कैन इजीली बी सीन, और डी से डीकल्सिफिकेशन का रजिस्टर वो काम करता है. ठीक है, अच्छा अब आ जाते हैं इसके डिसएडवांटेजेस के ऊपर. डिसएडवांटेज क्या है, ऑब्वियसली यार देखो लिंगुअल एस्पेक्ट पे वो लगा हुआ है तो उसकी स्पीच अल्ट्रेशन होगी, उसको मसला होगा. डिस्कम्फर्ट, ऑब्वियसली डिस्कम्फर्ट ऑफ द पेशेंट होगी. मैस्टिकेटरी डिफिकल्टीज होंगे, यार ये कॉमन सेंस की बातें, इसको कोई एक्सप्लेन करना है ऐसी फजूल सी बात है. अच्छा, मैस्टिकेटरी प्रॉब्लम्स है, डिस्कम्फर्ट टू द टंग है, स्पीच अल्ट्रेशन है, मोर टेक्निकली डिमांडिंग फॉर द ऑपरेटर. ऑब्वियसली इसके लिए चेयर टाइम साइड बहुत ज्यादा चाहिए होता है और टेक्निकल डिमांडिंग ज्यादा है. अच्छा, ऑपरेटर प्रोफिशिएंसी इन बॉन्डिंग, क्योंकि इसको अटैच करना जो है वो ज्यादा मुश्किल होगा, तो ऑपरेटर प्रोफिशिएंसी इन द बॉन्डिंग इज रिक्वायर्ड. मोर डिफिकल्ट टू क्लीन, इंक्रीज्ड कॉस्ट एंड इंक्रीज्ड चेयर साइन टाइम. जल्दी से याद करो, फिर डिस्कस करते हैं. एमन फयाज, क्या क्या डिसएडवांटेजेस हैं बताओ बेटा. सर स्पीच अल्ट्रेशन आ जाती है, डिस्कम्फर्ट हो जाती है जो द पेशेंट टंग, मैस्टिकेटरी प्रॉब्लम्स आती हैं, मोर टेक्निकली डैमेज होता है फॉर द ऑपरेटर, और जिसमें चेयर साइड वगैरह इंक्रीज कर देती है, और बॉन्डिंग जो है वो रिक्वायर होती है, और इसके अलावा डिफिकल्ट टू क्लीन होता है, इंक्रीज कॉस्ट. अंसा आप बताएं क्या डिसएडवांटेजेस हैं. अंसा मुस्तफा, सर स्पीच प्रॉब्लम्स होती हैं, और उसके अलावा पेशेंट को टंग जो है वो मतलब टंग केस के लिए प्रॉब्लम होती है, और मैस्टिकेटरी प्रॉब्लम्स होती हैं, इसके अलावा क्लीनिंग की इश्यूज होते हैं, और बॉन्डिंग नहीं होती सही से, और इसके अलावा इसकी कॉस्टली ज्यादा है, एक्सपेंसिव. इसके मेमोनिक्स आप याद रखिएगा, MDS BC3, MDS M for masticatory difficulties, M2 है ना, M2 मतलब दो दफा M है, M for masticatory difficulties, M for more technically demanding, ठीक हो गया. D for discomfort, S for speech problem, B for bonding के issues आ रहे हैं, और C3 से क्या मतलब है, difficult to clean, increase cost और increase chair time. Increase chair time, ठीक है, increase chair time होने के chances है. तो क्या बना, MDS BC3, दो M है, तो क्या बना, more technically demanding, masticatory difficulties, D for discomfort, S for speech, B for bonding, जारी बात है पीछे की तरफ bond करना ज्यादा मुश्किल है, C3 clean करना, cost ज्यादा है और चेयर टाइम ज्यादा है. जल्दी से मेमोनिक्स को बताया फिर हम लेक्चर खत्म करते हैं. अब कोई लड़का मुझे बताएगा, अनिला को लड़का सेलेक्ट करो. मेहरोज बताओ बेटा, व्हाट आर डिसएडवांटेजेस ऑफ द लिंगुअल ब्रेसेस. सर इसका आपने बताया मेमोनिक MDS और अच्छा ये ना मुझे एग्जाम में प्लीज ना बताना, ठीक है, आप देखते जाओ डीकोड करते जाओ मुझे बताते जाओ. डिफिकल्टीज है, डिस्कम्फर्ट टू द पेशेंट है, स्पीच ऑल्ट्रेशन है, फिर आती है टेक्निकल डिमांडिंग है, बॉन्डिंग इसमें ज्यादा रिक्वायर्ड है, और डिफिकल्ट टू क्लीन है, और इंक्रीज्ड कॉस्ट है, ठीक है, और चेयर टाइम का भी मसला आता है, ठीक है. एनी क्वेश्चन, एनी क्वेश्चन टेस्ट के हवाले से, कोई क्वेश्चन? जी प्लीज. सर ये क्वेश्चन है कि जब सिरेमिक ब्रैकेट्स को जब हम बॉन्ड करते हैं तो आपने कहा सियाली इनकपलिंग एजेंट लगाते हैं, तो मेरा ये क्वेश्चन है कि सर जब लगाते थे, लगाते थे, प्लीज नोट द वर्ड लगाते थे, अब नहीं लगाते क्योंकि अब जो है वो आ गया है मैक्रो मैकेनिकल अटेंशन. लगाते थे ये मसला होता था, अब लेटेस्ट जो जनरेशन ऑफ द ब्रेसेस हैं उसमें अब ऐसा कुछ भी नहीं होता, एडवांसमेंट जब लगाते थे.